स्पेन में एक ऐसा रेस्टोरेंट है जो ज्वालामुखी के ऊपर बनी हुई है। ये रेस्टोरेंट ज्वालामुखी के निकलते लावों से खाना पकाती है। फैक्ट नंबर 2, नेगलेरिया फाउलेरी नाम की एक अमीबा इतनी खतरनाक होती है कि ये आदमी का दिमाग खा सकती है। इस अमीबा ने एक बार केरल में एक लड़के का दिमाग खा लिया था। ये ज्यादातर गंदे पानी में रहता है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया में ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जो अपने जीव को इस तरह मोड़ पाते हैं। फैक्ट नंबर 4, दुनिया का सबसे लंबा गाना एज सून एज पॉसिबल है। ये गाना 640 साल लंबा है। ये गाना 2001 से जर्मनी के सेंट बुर्चाडी चर्च में बज रही है और 2640 में ये खत्म हो जाएगी। और भी इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।